दादी कहती थी, खांसी की असली दवा मेडिसिन नहीं, रसोई में छुपी होती है। पहले जब खांसी होती थी, लोग सीधा रसोई की तरफ जाते थे। सिर्फ 3 चीजें, हल्दी, शहद और काली मिर्च। हल्दी सूजन कम करती है, शहद गले को सूद करता है और काली मिर्च फ्लेम निकालती है। हमने दादी के नुस्खे भूल दिए और मेडिसिन्स पर भरोसा बढ़ गया। कभी-कभी सबसे पावरफुल मेडिसिन हमारे घर में ही होती है।